Welcome back to the class again. Yesterday we started the topic deforestation. Let's continue with the same. What is deforestation? Deforestation is clearing of the forest. And how it is done? It is done by cutting down the trees on a very large scale. So what actually deforestation is? Deforestation is cutting down of trees on a large scale. And when we are cutting down all the trees, why we are doing this? For using that land for other purposes. That means deforestation is clearing of forest by cutting down trees on a large scale and using that land for some other purposes. Now, why this deforestation is done? It is done to meet the demands of the growing population. See, nowadays the population is growing on a large scale. जस्ट बिकॉज द पॉपुलेशन इज ग्रोइंग, क्योंकि पॉपुलेशन की ग्रोथ इतनी ज़्यादा है तो डेफिनेटली द डिमांड फॉर एरिया विल बी इंक्रीज. जब पॉपुलेशन बढ़ रही है तो जिस पॉपुलेशन की इंक्रीमेंट हो रही है उस पॉपुलेशन को रहने के लिए जगह भी चाहिए, उस पॉपुलेशन को खाने के लिए फूड भी चाहिए. सो ऑल दीज थिंग्स विल बी फुलफिल्ड बाई गेटिंग लैंड. एंड हाउ वी विल गेट द लैंड? By felling down the trees. So it is a topic of discussion actually. So as the human population is increasing, the demand for living, the demand for place or the demand for houses is increasing, the demand for food and also other products which are made with bark of trees or anything else regarding these trees, that is also increasing. Demand for any other product which can be made with the help of trees, that will also increase. So that is why we are cutting down the trees. Kyon cut kiye jate hain trees? You all know that if we want place to build our homes या फिर कोई factory या industry place करनी है तो उसके लिए हमें क्या चाहिए? Vacant area चाहिए, खाली space चाहिए. So to create that space for building new things, we need empty space, vacant space. Also, to meet the needs of the food, with the increased population, demand for food is increasing. So to fulfill that need of food, agriculture के basis के लिए भी हमें land चाहिए. Food, farmers food बनाते हैं, हमें food कहाँ से मिलता है? From the crops. Farmers grow these crops. So they do this with the help of agriculture. Agriculturing करते हैं ना वो, तो agriculture के लिए क्या चाहिए? Land चाहिए, clear land चाहिए. Clear land के लिए हमें trees तो हटाने पड़ेंगे. Also, we use different things which are made from plants, trees. Trees में जो wood है उससे कितने सारे हम लोग useful products बनाते हैं. In our household, in our homes also we are having different household things like the doors which we fix in our homes. Wooden doors होते हैं वो. And a lot of furniture that is made with the wood also. So we are having a lot of need for the place and trees. So this is why the humans are cutting the trees. But see, cutting down of trees se harmful effects bhi ho rahe hain. कुछ चीज़ें नेचुरली हो रही हैं जिसकी वजह से फॉरेस्ट ख़त्म होते जा रहे हैं, और कुछ मैनुअल एक्टिविटीज़ ऐसी हैं जिसकी वजह से फॉरेस्ट ख़त्म हो रहे हैं. बहुत सारे फॉरेस्ट ऐसे हैं जो नेचुरली डिस्ट्रॉय हो रहे हैं. किस चीज़ से डिस्ट्रॉय हो रहे हैं? देखो, एसिड रेन आपने पिछले चैप्टर में पढ़ा है. एसिड रेन की वजह से भी, और बहुत सीवियर ड्रॉट्स अगर आ जाते हैं, वाटर की बिल्कुल स्कार्सिटी हो जाती है. अगर ड्रॉट्स आ जाएंगे तो क्या होगा? ट्रीज़ अपने आप ही गिर जाएंगे.
एंड ऑल्सो वी आर हैविंग वॉल्केनिक इरप्शंस, जो वॉल्केनोज निकलते हैं उससे भी क्या होता है, फॉरेस्ट ख़त्म हो जाते हैं, फॉरेस्ट फायर भी होती है, कई बार ऐसा होता है कि पूरे के पूरे फॉरेस्ट में आग लग जाती है, उससे भी क्या होता है, ट्रीज डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय हो जाते हैं. बट सी दिस लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन ऑफ द ट्रीज, लार्ज स्केल डिफॉरेस्टेशन इज ऑल्सो रिजल्टिंग इन मैनी प्रॉब्लम्स एंड वी ह्यूमंस आर बेसिकली फेसिंग ऑल दीज प्रॉब्लम्स. हाउ इट्स अफेक्टिंग द थिंग्स, लेट्स स्टडी द अफेक्ट्स ऑफ डिफॉरेस्टेशन. सो हियर वी आर हैविंग द इफेक्ट्स ऑफ द डिफॉरेस्टेशन. See, large-scale deforestation results in a lot of problems. First problem is, if there will be no trees, if there will be no forest, then definitely the carbon dioxide content will increase in the atmosphere. All the humans, all the living beings actually, not only humans, all the living beings, they are breathing, they are respirating. While they are respirating, they are taking in oxygen and they are taking out the carbon dioxide, and that carbon dioxide is being consumed, that carbon dioxide is being used by the plants for the process of photosynthesis. The plants utilize that carbon dioxide, and during the process of photosynthesis, oxygen is being released. So by this, the balance between carbon dioxide and oxygen is maintained. और उससे क्या होता है, इकोसिस्टम में भी बैलेंस मेंटेन रहता है. एटमॉस्फेयर में कोई गैस ज्यादा नहीं होती, कोई गैस कम नहीं होती, हमें ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं होती, बिकॉज वी आर हैविंग अ लॉट ऑफ ट्रीज प्लांटेड. वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते रहते हैं और ऑक्सीजन बाहर निकालते रहते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड का कंटेंट भी बहुत ज्यादा बढ़ता नहीं और ऑक्सीजन का कंटेंट कम नहीं होता है. बट अगर ट्रीज ही नहीं होंगे, द ह्यूमन पॉपुलेशन इज इंक्रीजिंग, दे आर गिविंग आउट कार्बन डाइऑक्साइड. So definitely there will be increase in the level of carbon dioxide gas. और उस carbon dioxide gas के increase होने से क्या होगा, temperature बढ़ेगा. This you have already studied in your greenhouse gases. Greenhouse effect में भी पढ़ा था आपने, that with the increase in the level of carbon dioxide, temperature increases and it results in global warming also. इससे क्या होगा, temperature अपने atmosphere का बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, पॉल्यूशन भी बढ़ जाएगा और ग्लोबल वार्मिंग कॉज होगा. और ग्लोबल वार्मिंग से फिर क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग से फ्लडिंग भी हो सकती है. द पोलर रीजन्स, इन द पोलर रीजन्स द आइस विल मेल्ट एंड वी विल बी हैविंग फ्लडिंग इन द लो लाइंग कोस्टल एरियाज आल्सो. देन कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज आल्सो रिजल्ट इन डिप्लीशन ऑफ वाटर वेपर. जब ट्रीज नहीं होंगे तो वाटर वेपर में भी डिप्लीशन होगी, वाटर साइकिल में बैलेंस नहीं होगी. उससे क्या होगा, अगर वाटर वेपर्स में ही डिप्लीशन होगी, वाटर साइकिल प्रॉपरली वर्क नहीं करेगी, तो उससे क्या होगा, क्लाउड फॉर्मेशन में इफेक्ट होगा एंड दैट विल अल्टीमेटली रिजल्ट इन लो रेनफॉल. और लो रेनफॉल होगी तो क्या होगा, वो भी ह्यूमंस को ही इफेक्ट करेगी. सॉइल की फर्टिलिटी कम होगी, जितने प्लांट्स जितनी क्रॉप्स होती है एग्रीकल्चर भी इफेक्ट होगा उससे. अगर रेनफॉल नहीं होगी तो क्या होगा, ड्रॉट भी आता है ऐसे. सो वी विल बी फेसिंग द प्रॉब्लम्स. ऑल्सो इफ देयर विल बी नो ट्रीज द एनिमल्स विल बिकम होमलेस. एनिमल्स, मेनी एनिमल्स लिव ऑन द ट्रीज एंड मेनी एनिमल्स लिव, ऑल द एनिमल्स एक्चुअली लिव इन द फॉरेस्ट. सो दे विल बी बिकम So they will become homeless. अब देखो कितनी सारी चीजें हैं जो हम ट्रीज से बनाते हैं, ट्रीज की बाग से बनाते हैं. बहुत सारी मेडिसिंस ऐसी हैं जो ट्रीज के पत्तों से बनती है. All different leaves are having such medicinal qualities. कुछ ट्रीज ऐसे हैं जिनके बाग में ऐसी क्वालिटीज होती हैं. बहुत सारे फर्नीचर जैसे होता है, इतने सारे फर्नीचर बनते हैं वुड से बनते हैं. रबर इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द ट्री, गम इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द ट्री, अ लॉट ऑफ थिंग्स आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम द ट्रीज. बट अगर फॉरेस्ट नहीं होंगे तो ट्रीज नहीं होंगे, ट्रीज नहीं होंगे तो कैसे काम चलेगा. वी विल बी फेसिंग प्रॉब्लम्स अगेन. ऑल्सो वी आर हैविंग द प्रॉब्लम ऑफ डेजर्टिफिकेशन. डेजर्टिफिकेशन क्या है,
जो भी आपका फर्टाइल लैंड है अगर वो डेजर्ट में कन्वर्ट हो जाए, दैट इज डेजर्टिफिकेशन. फ्रॉम द नेम इट इज क्लियर, कन्वर्जन इनटू अ डेजर्ट, दैट इज डेजर्टिफिकेशन. कैसे हो गई? अगर फॉरेस्ट क्लियर हो जाएंगे, ट्रीज क्लियर हो जाएंगे. देखो ट्रीज क्या करते हैं, द रूट्स ऑफ द ट्रीज दे आर एक्टिंग लाइक एंकर्स एंड दे आर फिक्सिंग द रूट्स इन द सॉइल. जो रूट्स होती हैं बेसिकली वो क्या करती है, प्लांट्स की जो रूट्स होती है, ट्रीज की जो रूट्स होती हैं, वो क्या करती हैं, प्लांट को सॉइल में फिक्स करके रखती हैं. इन टर्न सॉइल को भी फिक्स करके रखती हैं, सॉइल को भी रिटेन करके रखती हैं. रूट्स सॉइल को भी वहां पर एज इट इज फिक्स कर देती हैं एंड दे प्रिवेंट सॉइल इरोजन. बट अगर प्लांट्स नहीं होंगे, रूट्स नहीं होंगी, तो द टॉप लेयर ऑफ द सॉइल दैट विल बी इजीली कैरिड अवे बाय द विंड और वाटर. अगर ट्रीज नहीं होंगे तो क्या होगा, सॉइल इरोजन बढ़ जाएगा. द विंड विल गेट, विंड ऑल्सो कैन इरोड द सॉइल एंड वाटर कैन ऑल्सो इरोड द सॉइल. उससे क्या होगा, सॉइल इरोजन होगा और उससे क्या होगा, सॉइल अपनी फर्टिलिटी भी लूज करेगी. और जब टॉप लेयर सॉइल की निकलती जाएगी तो लैंड कैसा हो जाएगा, फर्टाइल नहीं रहेगा, इट विल बिकम बैरन. तो धीरे धीरे क्या होगा, बाय द पासिंग ऑफ टाइम द फर्टाइल लैंड विल बी कन्वर्टेड इनटू डेजर्ट, व्हिच इज कॉल्ड एज डेजर्टिफिकेशन. और फर्टाइल लैंड कम हो जाएंगे, बैरन लैंड्स बढ़ जाएंगे. Also, the deforestation is increasing the chances of the natural calamities. Natural calamities कौन सी होती हैं? जैसे ये drought, flood, landslide, cloud burst, thunderstorm, cyclones, ये सब क्या हैं? These are all the natural calamities. अगर पौधे नहीं होंगे, पेड़ नहीं होंगे, forest नहीं होंगे, तो इनके chances भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं. जैसे अभी हमने first topic discuss किया था, increase in the carbon dioxide. That was increasing the temperature. Greenhouse effect हो रहा था उससे, and that was causing global warming. Global warming से क्या होता है? Soil temperature, जब atmosphere का temperature इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो क्या होगा? Ice will melt. Flooding भी हो जाएगी फिर. Ice अगर melt होती रहेगी, water का level बढ़ जाएगा. उससे क्या होगा? Flooding will be caused. और कुछ ऐसे हैवी फ्लड्स होते हैं जिससे लैंडस्लाइड्स भी होती हैं. आपको पता है वाटर के अंदर इतनी पावर होती है दैट दे कैन स्लाइड द लैंड्स आल्सो. बड़ी बड़ी चट्टानें भी गिर जाती हैं उससे. यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट द एवलांचेस एंड द फ्लड्स. जो हमारी स्नो होती है, आइस में भी एवलांचेस होते हैं. And the last point, in the absence of tree cover, rainwater cannot infiltrate into the ground to charge the aquifer. It leads to the lowering of ground level in the absence of replenishment. देखो, अगर trees नहीं होंगे, trees की help से ही क्या हो रहा है? Rainwater, देखो, trees है तो water cycle properly चल रही है. Rainfall भी होती है. जो अंडरग्राउंड वाटर है वो धीरे धीरे चार्ज होता रहता है, वो चेंज होता रहता है वाटर साइकिल के थ्रू. देखो प्लांट्स क्या करते हैं, ट्रांसमिशन करते हैं, ट्रांसपिरेशन करते हैं. दे आर एब्जॉर्बिंग द वाटर फ्रॉम द सॉइल, दे आर यूजिंग दैट वाटर. उसके बाद लीव्स ट्रांसपिरेशन कर रही है. वाटर साइकिल से क्या हो रहा है, सी से क्लाउड्स में जा रहा है पानी, फिर रेनफॉल हो रहा है, वापस से नीचे आ रहा है. तो उससे क्या होता है, द वाटर इज, द ग्राउंड वाटर इज charging. But agar plants nahi honge, in the absence of the tree covers, the water will not get charged. Isse kya hoga, groundwater level kam ho jayega. So all these are effects of the deforestation only. Sirf cutting of trees se, clearing of forest se, kitne zyada effects ho rahe hain. And all these effects are faced by the humans. अल्टीमेटली वो हमें ही हार्म करेंगे. ऑल्सो वी आर हैविंग अदर फैक्टर्स विच आर इफेक्टिंग द बायोडाइवर्सिटी. दे आर ऑल द नेचुरल कॉजेस.
most of them are the natural causes like pollution, climate changes, and the natural calamities also. Thank you and have a good day.